بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله every day you are reciting Quran and hearing Quran at the night time and the Quran is an ocean A treasure of guidance. Today, many Anbiya alayhim as-salam and the messengers, their life lessons from them and from their nations and ummahs are mentioned in the Quran so that people of this time can benefit. Remember, the Quran is not for Musa alayhi salam or Hazrat Sulaiman alayhi salam or Hazrat Dawood alayhi salam. The Quran is for you. One mistake which our people do is that they focus on their lives and stories and they get deprived from actually what message was for them. Because they are just used an example. The Quran is not for them. They are past nations. They have gone and reaped whatever they sown in their life. That's why Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Quran, لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةً لِأُولِي الْأَلْبَابِ That indeed in their stories there are lessons for people who think. تو قرآن مجید میں مختلف واقعات اور انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ روزانہ ہوتا ہے آج بھی ہوا تو وہ اصل میں تو ہمارے لیے ہے وہ ان انبیاء علیہ السلام یا ان کی قوموں کے لیے یہ تذکرہ نہیں ہوتا کسی کہانیوں کا کہ ہم کہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہ ہوا فرعون نے یہ کیا وہ فرعون کے لیے قرآن نہیں آیا قرآن میرے اور آپ کے لیے آیا ہے ان لوگوں کا تذکرہ اللہ پاک اس لیے کرتا ہے کہ ان کی ذہنیت آج بھی ہمارے اندر موجود ہے ان کا ذہن ان کی مینٹیلٹی ان کا کردار وہ آج بھی ہمارے اندر موجود ہوتا ہے تاکہ ہم بچ جائیں جس کا وہ انہوں نے نتیجہ برا بھگتا ہے اگر ہم میچ کر رہے ہیں وہ ہم سے تو ہم بچ جائیں اس سے So the reason why different personalities, different nations are mentioned, not because of them, because they have gone, it is for you now, for today, because those were not only individuals and nations, it was a mentality, it was a character. So that you can see if that character is found in you, you can learn a lesson and save yourself from this great punishment. Or save yourself from actually failure and make yourself successful. It is like technique, like if someone says such a business person, he has this done this and actually his business failed, he's gone into debt and has become bankrupt. The reason is not your focus on their story. The reason is that you focus on your own business, that you don't do the same mistake and become bankrupt. And if anyone successful is mentioned, it's not that you just praise them and actually say, oh yes, they were very successful, they did this, they opened a shop and now it has turned into a supermarket and then it has turned into a multinational company, etc., etc. And you focus on them, in your bank account and your pocket will be the same money. It's no use focusing on them. It is to use why these things are mentioned, to use those ideas, those characteristics that how these people became successful or unsuccessful and apply it to your life and you also become successful. Basically, this is the reason. So, for example, I'll give you an example. Today, one person was mentioned who was called Qarun. Qarun was a person who was living at the time of Musa alayhi salam. It's not about Qarun, it's not about Musa alayhi salam.
It is about you. What is the mentality? Karun is not only name of a person. He was a person, real person, but what the purpose is his mentality mentioning that so that we don't suffer. His mentality or whatever the mentality is normally in us as well. Same mentality as Karun. What is the mentality? Every one of us at any stage in life, we have asked Allah subhanahu wa ta'ala to give us more. Give us a job, give us a business, free us from debt, give us some blessing, give us wife, children, etc. So, misal ke toh par, Karun ka kissa aata hai, wo Karun ke liye nahi aaya. वो कारून का किरदार बताने के लिए कि आज भी बहुत सारे कारून हम भी कारून शायद की जिंदगी गुजार रहे हैं कि वो हम बच जाए. वो कारून क्या था? वो ये कि जैसे हम हैं, हर बंदा अपने अपने अंदाज में अल्लाह पाक से उसने कोई ना कोई सवाल किया होता है, मुझे नेमत अता फरमा, या अल्लाह मुझे कारोबार अता फरमा, मुझे जॉब दे दे, मुझे डिग्री दे दे, मुझे बच्चे दे दे, मैं तेरा शुक्र करूंगा, या अल्लाह मैं तेरी हमद करूंगा, मैं बांग्लादेश, अफ्रीका, इंडिया, पाकिस्तान में रह रहा हूं, मुझे कहीं अच्छे मुल्क में ले जा ताकि मैं तेरा शुक्र करूं, अपने बच्चों को पालूं, वगैरह वगैरह. हर बंदा मांगता है, फिर यहां आके रोज हम फिर मांगते हैं. व्हेन पीपल रीच हियर, फिर वो कहते हैं अब हमें ये मिल जाए, ये मिल जाए. ये कारून का ये यानी उसकी का जहन मेंटेलिटी है कि वो अल्लाह पाक फिर दे देता है, कुछ ना कुछ तो हर बंदे को देता है. तो अल्लाह ने हमें दे दिया, पहले हमारे पास पैसे नहीं थे, अब थोड़े पैसे दे दिए, बीवी नहीं थी, बच्चे, अब बच्चे दे दिए, कारोबार नहीं था, अब कारोबार दे दिया, जॉब नहीं थी, जॉब दे दी. सो अल्लाह सुभान अल्लाह हैज गिवन यू एक्चुअली दीज ब्लेसिंग्स एंड थिंग्स. व्हाट हैपेंस आफ्टर वंस अल्लाह सुभान अल्लाह गिव्स द करून मेंटेलिटी इज करूनिक मेंटेलिटी is that when he gives, a person takes those things for granted and thinks that it was my business idea, it was my technique, my marketing strategy, my knowledge which has actually ended up in this fruitful business or this job or the successful marriage or whatever person is experiencing. तो कारूनी जहन ये है कि जब वो नेमत मिल जाती है, वो कारोबार की शक्ल में हो, वो सियासत में कामयाबी हो, वो फाइनेंस में कामयाबी हो, इस दवाजी जिंदगी में कामयाबी हो, तो बंदा फिर कहता है ये मेरी टेक्निक थी, ये मेरा आइडिया था, ये मेरी अकल थी, मैं बड़ा अकलमंद हूँ, मैं सियाना हूँ, मेरा माइंड बिजनेस माइंड है, मेरा माइंड पोलिटिकल माइंड है, मेरा माइंड स्पिरिचुअल माइंड है, मैं इसलिए तरक्की कर रहा हूँ. तो अब उसने तो मांगा था, पर्सन आस्क अल्लाह सुब्हान अल्लाह टू गिव हिम सो दैट ही कैन यूज एंड ही कैन स्पेंड इन द वे ऑफ अल्लाह. अब जब आती है तो ज़कात देना भी मुश्किल, सदका खैरात तो एक तरफ रह गया, कारोबार बढ़ रहा है लाखों में, करोड़ों में, उसके कभी नहीं कहता वो ये क्यों बढ़ रहा है, ओहो ज़कात गिनता है, ओहो मेरी तो 5 लाख ज़कात बन गई, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, क्या नाशुक्री है भाई. ज़कात तभी बनी जब आपके करोड़ों जो है वो यानी पैसे हैं तब बने. तो ये बंदा अब अफसोस कर रहा है, ओहो मेरे तो सोने, मेरे तो लाख ज़कात बन गई. तो ये अफसोस, ये इंतहाई नाशुक्री है. अब अल्लाह पाक क्या सो इस बंदे के बारे में जो है वो मामला होगा, और फरिश्ते क्या कहते होंगे, ये बंदा भी एक दिन मांगता था, अब अल्लाह ने नेमत दी, उससे अरब भी पहुंच जाए, बिलियनियर भी बन जाए, देना तो 2.5% ही है, और फिर सदका खैरात और भी देना चाहिए, देते रहना चाहिए. बट वी द करूनिक मेंटेलिटी पर्सन इज लुकिंग एट दैट साइड, नॉट लुकिंग एट दिस साइड. एंड व्हेन ही सेड अब अल्लाह की राह में खर्च करो, قال انما اوتيته على علم عندي, वो कहता है ये तो मैंने अपने इल्म और मालूमात और अपने आइडियाज और अपने जहन और अपने तालीम की बुनियाद पर यह कामयाबियां हासिल की हुई हैं. तो ये उसके अपनी तरफ से अल्लाह पाक ने फरमाया बल ही फितना, अब ये फितने में इस तरह पड़ गए. हम में से वो बंदा जो भी, ये कारून की बात नहीं है सिर्फ, ये कोई भी किसी के पास बेशक 10 पौंड हैं उसके अंदर भी ये मेंटेलिटी है आ सकती है. किसी के पास 100 पौंड है, अल्लाह अगर वहां से उठा के आपको बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया,
अफ्रीका से कहीं ले तो आया, पहले जितनी चीजें थी उसके से ज्यादा है अब हर एक बंदे के पास। तो अब क्या वो अब शुक्रगुजार और अल्लाह की राह में खर्च वक्त दे रहा है, खर्च कर रहा है कि नहीं, तो अल्लाह पाक ने क्या बताया, उसको सजा क्या मिलती है? सजा ये कुरान जी ने तो ये बयान किया ना, उसको जमीन में दनसा दिया। व्हेन अ पर्सन डज नॉट, ही डिड नॉट लिसन व्हाट हैपेंड, ही वाज एक्चुअली सोक बाय और ईटन बाय द अर्थ, स्वालन बाय द अर्थ, कि जमीन खुट गई, द अर्थ ओपन एंड इट्स लाइक इन अ होल, अर्थ होल एंड एक्चुअली बस वो जमीन के अंदर उसका खजाना भी और वो अपना है। अब वो ना अल्लाह को पा सकता है ना खजाने को, नाउ ही कांट रीच अल्लाह नोर एक्चुअली ही कैन गेट बेनिफिट फ्रॉम द वेल्थ, ऑल्दो द वेल्थ इज विद हिम, ऑल्दो द वेल्थ इज विद हिम। बस यही कुछ हमारे साथ भी होता है, दिस इज सेम थिंग हैपन। वो तो एग्जाम्पल दी गई है ना, फॉर एवरी वन इट डज नॉट हैपन ही अर्थ विल स्वालो हिम, व्हाट इज हैपन्स इज when a person is lazy he makes excuses, spending not spending time, not getting free time to spend in the way of Allah, not spending his wealth, his abilities, Allah drowns him, engages him in his business and in the dunya as though he is being swollen by his business 24 hours, he is as though he, from all around he's enveloped by his dunya and business. And day by day he's saying, I am getting more busy, I am getting more. And he doesn't know he is in a big punishment, Allah subhanahu wa ta'ala put him. Nor his wealth is with him, but he can't benefit. He can't find time to sit with Allah. He can't find time to sit with his wife and children. He can't find, where is his wealth then? So nor he is getting closeness to Allah, nor he is benefiting from the wealth, and he is being drowned in the sea of his own dunya, own wealth day by day, and actually and that's going to be his end. So wo qarun ko to saza mili uske zamane mein, ko zahiri zameen mein usko daba diya gaya, aur wo zuban yani uska khazana bhi uski zameen ko ke andar, wo bhi zameen ke andar dansta gaya. To aaj hamare logon ko ya uske baad wale logon ko kya saza milti hai jab wo Allah pak ki raah mein kharch karne se jhijkte hain, टाइम नहीं देते और पैसा नहीं खर्च करते, दौलत नहीं अपने आप बनाते हैं, और ख़ासतौर पर ज़कात सदक़ात जो है वो भी मुश्किल से देते हैं, नहीं देते, तो फिर अल्लाह पाक उनको अपने कारोबार में ही दनसा देता है, उनको अपनी दुनिया में ही गुम कर देता है। अब वो समझें कि वो बिजी हैं, अब उनके पास कोई टाइम नहीं, वो कहते हैं मैं, और वो समझते हैं कि हम बहुत सक्सेसफुल जा रहे हैं, लेकिन वो ज़मीन के अंदर आ चुका है, ज़मीन सोना हर चीज, he's enveloped, he is enslaved by his own wealth. वो अपने ही पैसों का, रुपयों का, अपने ही बीवी बच्चों का, अपने ही दोस्तों का गुलाम बन चुका है कि वो उनसे निकल ही नहीं सकता, उनके सर्कल में आ गया। अब वो दिन ब दिन डूबता रहेगा, ना उसको अल्लाह मिल रहा है, ना उसको जो है वो वक्त मिल रहा है कि सही तरह वो लुत्फ उठा सके, खा सके दो रोटियां आराम से बैठ के, तो इसी तरह उसने ज़िंदगी ख़त्म हो जानी है, और आगे भी फिर अज़ाब है। तो ये अल्लाह जल्ल मजदहू ने, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में उसका आज जो आपने सुना वाकया बयान किया, इन्ना कारून काना मिन कौम मूसा, और फरमाया कि तुम बच जाओ, तुम्हारा भी तरीका यही है, जो आज भी बंदे हैं तुम भी उसी की मैंटेलिटी पर चल रहे हो। अल्लाह तुम्हें एक मुल्क से उठा के दूसरे में ले आया, पहले तुम पौंड घंटे पे काम करते, अब तुम्हें 7 पौंड मिल रहे हैं, जो 7 पौंड करता था उसको 20 मिल रहे हैं, जो जिसकी इनकम 500 थी उसकी इनकम 1000 हो गई है, लेकिन अल्लाह की राह में देना और टाइम देना वो कम हो गया है, तो उसका नतीजा रिजल्ट दुनिया में क्या होगा कि अल्लाह उसको उसी में गुम कर देगा, उसको कारोबार में गुम सुम हो जाएगा, वो ही विल बी, यही जमीन में दनसना है, वो अपनी परेशानियों में, डिप्रेशन में और चीज़ों में वो दनसता जाएगा, ना वो अपने लिए अपने आप को वक्त दे रहा है, ना अल्लाह को दे रहा है, तो वो फिर जो है इसी तरह पर। तो इससे बचें, इस मेंटेलिटी से, अगर हम जो हैं इसके विक्टिम या हमारे अंदर ये चीज़ भी आ रही है, वो सोच उस तरह की है, उस तरह का ये तरीका हम इख्तियार कर रहे हैं, तो अल्लाह पाक वोन कर रहा है कि बच जाओ भाई, तुम ऐसा ना करो, तुम्हारे पास अभी वक्त है, वबा कर लो। ये एक जहन है, कानूनी जहन क्यामत तक रहेगा, आज भी है,
कल भी होंगे लोग वो मतलब चल रहे हैं। अल्लाह पाक मुझे आपको समझ अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक व नतूब इलैक।